सांस लेने में दिक्कत रहती है, साइनस की प्रॉब्लम बोली गई है और बहुत लंबे टाइम से परेशान है। आपको सिंपल सा पॉइंट बताऊंगा, आपको क्या करना है। कान के नीचे इस गर्दन पे इस इस हिस्से से, अंगूठे के इस हिस्से से 10 टाइम, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब पहले हमें लेफ्ट साइड में करना है, फिर दूसरी साइड में करना है, सेम हिस्से पे, इस हाथ से। पहले हमने इस हाथ से किया था, ऐसे ही आपको करना है। कान के नीचे, गर्दन के इस पॉइंट पे नीचे तक जाना है और हल्का हल्का नीचे तक प्रेशर दे के लाना है। 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये आपको 3 बार करना है, 1 1 मिनट के गैप पे। जैसे मैंने एक बार बताया आपको, 10 टाइम ऐसे, फिर 10 टाइम ऐसे। और ये लेफ्ट साइड से शुरू करना है। आपको कितनी भी ज़बरदस्त साइनस की प्रॉब्लम है, 4 से 5 दिन अगर आप रेगुलर भी करके देखते हैं तो आपको काफ़ी इम्प्रूवमेंट लगेगा। और अगर रेगुलर करते हैं तो धीरे धीरे ये प्रॉब्लम से आपको निजात मिल जाएगी। और कितना रिलीफ आया ये कमेंट बॉक्स में हमें लिख के आप बता सकते हैं।